लेरियो सर, कार में क्या प्रॉब्लम हो रहा है? गाड़ी में खट खट आवाज कर रहा है। खट खट आवाज कर रहा है। ठीक है, चेक करते हैं सर। ये साउकर लिंक खोल के निकाल लिए। अब देखिए इसमें साउकर लिंक ये पूरा कटा हुआ देख रहे हैं ना, ये पूरा कट गया है। इसको नया लगाना है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो साउकर लिंक ये नया आ गया कंपनी से, इसको नया लगा देना है और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसमें देखिए कोई खटखुट आवाज़ नहीं है, कोई आवाज़ नहीं। ये देखिए ये पूरा एकदम लूज हो गया है, इसलिए चलने से खटर खटर आवाज़ कर रहा था। अभी फिट कर देंगे, आवाज़ ख़त्म हो जाएगा। लिंक फिट हो गया ये, अब साउंड इसका पूरा ख़त्म हो जाएगा। ये लिंक का प्रॉब्लम था। ठीक है।